بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. ربي يسر ولا تعسر، ربي تمم بالخير وبك نستعين يا فتاح. آج جو آپ لوگوں کا مجھے کام موصول ہوا وہ کافی ٹکڑوں میں ہے، کسی نے آج سین کی تختی بھیجی، کسی نے صواب کی، کسی نے فا کی، کسی نے کاف کی، کسی نے میم کی. تو سب سے پہلے جو آج ہمیں کام موصول ہوا ہے دیار غیر سے وہ ہے مستاہرہ کا. تو ماشاءاللہ السلام علیکم سر. السلام ورحمت اللہ. اس میں سفر کی تھکاوٹ کچھ کچھ نظر آ رہی ہے. سر شدید 12 بجے 12 بجے سے شروع ہوئے تھے، ابھی 6:30 بجے پہنچی ہوں. مطلب 6.5 گھنٹے کا سفر اور ابھی 7 بجے کلاس شروع ہوئی ہے، اور میرے مجھے ابھی بالکل ہوش نہیں آ رہی، چائے بھی نہیں ملی ابھی تک. چلے جی، چائے پیئیں، لطف اٹھائیے، عافیت ہو سن ان شاء اللہ. جی شکریہ سر. تو ماشاء اللہ بہتر ہے، تھوڑا سا جیسے اوپر والے میں کب زیادہ ہے تو اس میں بھی تھوڑا سا کب ٹکیا ہے. اسی طرح سے مجھے لگتا ہے کہ آپ کا قلم تھوڑا سا بڑا ہے، پیپر نہیں کس سر، قلم بڑا نہیں ہے، قلم تو 2 mm کا ہے لیکن اٹکتا بہت ہے، یہ پتہ نہیں کیا اس کو ہوا ہے قلم کو، تو آپ پین نے کو. انک کون سی استعمال بہت کی؟ انک وہی چل رہی ہے سر، اعتدال کی جو میں نے آپ کو بتائی تھی. میں تو ابھی کوئی نئی انک بھی شروع نہیں کی ابھی، ٹھیک ٹھیک انک کو میں بار بار اس میں یہاں سے، ویسے تو میں یا تو زمزم ڈالتی ہوں یا روز واٹر ڈالتی ہوں، لیکن ابھی میں پانی بوائل کر کے تو وہ تھوڑا تھوڑا سا ڈال کے اس کو ٹھیک کر رہی ہوں. لیکن گلوسی پیپر جو میں لائی تھی وہ اس پہ بھی نا پین اٹکتا بہت ہے، تو مجھے زیادہ تر یہی لگتا ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں، ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا، کہ یہ مجھ سے لکھا نہیں جا رہا تو میں پین پہ نہ ڈالوں، لیکن وہ زیادہ وہ پین نہیں اٹکتا ہے. چلیں، آپ کو یہ ٹولز وغیرہ دوارے کے حوالے سے میں گائیڈ کروں گا، آپ کے لیے آسانی ہو تو جی وہاں سر سے جی خریدیے گا سر تو جی زیادہ سر مزہ آئے. جی جی سر باقی یہ میم بڑا ہو گیا ہے، سلس ٹائپ کا بن گیا ہے، پا کافی نیچے چلا گیا، سین کے دندانے، یہ پہلے والا یہ پیر واضح ہو گیا اور یہ بھی بہت پتلا، اور اگلا یا کا شوشہ بہت چھوٹا ہو. کاف کو تھوڑا سا نیچے سے لانا ہے، یہ درمیانی فاصلہ زیادہ ہو گیا. فا کے رخ کو تیرچھا کرنا ہے، اس طرف لے کے جانا ہے، جبکہ یہ یا کو بھی کاف کے نیچے ایسے یہاں پر جوڑنا ہے، جیسے پہلے والا کاف کے ساتھ آپ نے یا جوڑا ہے، اس کو بھی نیچے کرنا ہے. اور یہاں کافی نوکیلا ہو گیا، ہر کسی گولائی سی آئے گی، لفظ اللہ یہاں سے کافی گول اور اوپر والا حصہ کافی پتلا ہو گیا. خیر، میم میں یہاں پر ابھی جیسے ٹیکنیکل میں نے ایک پوائنٹ بتایا تھا کہ تھوڑا سا قلم پتلا تیرچھا ہوتا ہے، تو یہاں پر موٹا موٹا رہ گیا، البتہ شکل صحیح زاویے پر بہت اچھی بنائی ہے، یہاں بھی موٹا ہے، یہ والا میم پتلا ہو گیا جبکہ جیب چھوٹا رہ گیا. یہ حصہ پتلا ہو گیا ہے، یہ حصہ، یہ میم جیم کی طرح یہاں بھی تھوڑا سا پتلا رہ گیا ہے. اگر آپ کو تھوڑا سا نیچے کریں یا تو تھوڑا سا جلدی پتلا کریں، یہ موٹا موٹا نیچے آیا ہے. سین کے دندانے یہاں بہت زیادہ تیکھے اور جسے کہتے ہیں کہ شارپ ہے. جی سر، اور یہاں پہ وہ پین اٹک رہا تھا بہت زیادہ، یہ فسا یا فیکو ملا میں بھی بہت پین نے تنگ کیا. میں قلم خریدتی ہوں کوئی اچھے والے. ٹھیک ہے، یہ ذرا ساتھ کے دائرے کو تھوڑا بڑا کریں اور تا کی گہرائی کو تھوڑا سا لمبا کریں، یعنی کشش کو لمبا کریں، اور تا کو تھوڑا سا چھوٹا کریں، اور باقی تھوڑا سا بڑا ہوگا. فا کا دائرہ چھوٹا ہوگا، کاف کے دائرے بڑے ہو گئے، کاف اچھا ہے، تھوڑا سا پتلا کرنا ہے اس کو، یہ کافی اونچا اور گہرا ہو گیا. جیسے محمد میں بھی یہ والا میم ابھی آپ کو کمزور ہے، پتلا پتلا آ رہا ہے.
और हाल काफी इम्प्रूवमेंट की जरूरत है, आपको बहुत मस्त चाहिए अभी नीम के तख्ती में। तो जी सर, मीम की तो नहीं, बहुत बुरा लिखा है मैंने, लेकिन सर मैंने कहा एब्सेंट ना हूं मैं, कुछ ना कुछ तो सही है जरा थोड़ा सर, सा आइडिया हो जाए। ठीक है सर। अभी आपको थैंक यू नजरी सर। मश्क करने का ज्यादा मौका मिलेगा इंशाल्लाह, होप देखें जरा। जी सर सर, आज मैं सारे रास्ते में मस्जिदें देखती हूँ। खूब सुना। चलो ठीक है, अच्छी बात है, ओके जी। आगे बढ़ते हैं। और मिस मरियम ने आज अपनी गलती काफी हद तक सुधारी है, माशाल्लाह। ये जो आपका पॉइंट था उसमें काफी बेहतरी आई है, यहाँ पर खास तौर पर कहीं पर जैसे फासला कम है और कहीं पर फासला ज्यादा है, इस चीज को अभी आपने नोट करना है। बाकी जो ये स्ट्रोक है बेहतर हुआ है, कहीं जगह पर सीधा सीधा ज्यादा हो गया, ये जो नीचे से ऊपर आते हैं ना यहाँ, ये आपका परफेक्ट है, ये बात थोड़ा सा ऊपर से आएगा ऐसे, थोड़ा यहाँ पर फासला ज्यादा है, दायरे को बेहतर करे हो गया। और बड़ा गया, ये पतला हो गया, रा छोटा हो गया, बाकी वाले हरूफ को भी आपने तवज्जो देनी है, ऊपर से लाए ऐसे ना, ये लेटा लेटा ना हो ऐसे, ऊपर से आए जैसे यहाँ। अच्छा है माशाल्लाह। अच्छा मीम में ये जगह थोड़ी पतली रह जाती है, इसको नोकीला सा बनाए, ये छोटा रह गया, ये अच्छा है, ये बेहतर है, ये गोल सा हो गया, इसको ऐसे उठाना नीचे, ज्यादा गोलाई ना आए, ये काफी उठ गया है, शोशे को थोड़ा नीचे रखें, तो आपको सही जगह पर जोड़ें, लाइन के ये स्ट्रोक पतले हो गए। और ये थोड़ा पतला हो गया, ये सब पतला हो गया, इसको जल्दी लेके आए, नीम का ये स्ट्रोक पतला हो जाता है, ये काफी लोगों का ये मसला होता है, इसका मैं उसकी वजाहत करूंगा। बाकी स्ट्रोक आपके अच्छे हैं माशाल्लाह, बेहतर काम है और बहुत अच्छा आपने, मुझे कहते हैं कि कम बैक किया है मुमताज, माशाल्लाह। इसी तरह से मैच जारी रखनी है, गौर से समझ कर दो इंशाल्लाह, जल्दी आ जाए। मिस फाइजा का काम है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे नीम, अच्छे हैं, जबरदस्त माशाल्लाह। थोड़ा सा इस पहले इससे को थोड़ा सा और आगे लाके फिर ये नीचे लाए, बहुत अच्छा बड़ा हो गया, यहाँ पे सीन के दंदाने ज्यादा खुल गए, यानी चौड़े चौड़े, ये छोटे स्वाद अच्छे हैं, जबरदस्त, बहुत अच्छे। और नीम को थोड़ा सा जल्दी ऊपर लेके जाए, आइए इसे बराबर सा होगा, पा बड़ा हो गया, खुल गया, ये अच्छे से, बहुत खूब माशाल्लाह मुमताज। ये जो चीजें मैंने बताई हैं जरा इनको नोट कीजिएगा, बाकी काम बड़ा अच्छा है माशाल्लाह। अच्छा माशाल्लाह, बहुत खूब, बड़ी अच्छी मशक है। शुरू में मीम जरा लड़खड़ाया, यहाँ पर नोक निकली, अलबत्ता यहाँ मीम शानदार है, मीम जाल बहुत अच्छा है, ये थोड़ा पतला हो गया, कहीं जी कहीं सर, हिल जाता है कलम, ये ज्यादा जल्दी ऊपर चला गया, मोटा हो गया, ये अच्छे हैं माशाल्लाह, बहुत खूब करें, बहुत अच्छा माशाल्लाह, ये लफ्ज़ मोहम्मद बहुत अच्छा है, हाँ को थोड़ा छोटा करना है, मेरा नाम आपने बहुत खूबसूरत बता दी माशाल्लाह, शुक्रिया। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
एक ही दफा लिख के भेज दिया करें, फाइनल करके अच्छा करके सर वो मिल गया तो मैंने कहा वो जबरदस्त। नीचे पेपर खाली था, मैंने कहा चलो दोबारा ट्राई, बहुत मुश्किल लग रहा है। सही, नहीं बहुत अच्छे काम है। कहीं कहीं नीचे वाला हिस्सा पतला हुआ है आपसे, ऊपर जी का हिस्सा सर मोटा और नीचे का पतला, थोड़ा उल्टा जी मामला रखना है, या बराबर हो, या तो ऊपर का थोड़ा पतला नीचे का थोड़ा सा मोटा हो, इस चीज पे जरा जी ध्यान देना। और बाकी बहुत अच्छे, माशा माशा बारकल्ला, अल्लाह मजीद वबारिक। जी ठीक जा रही है, जारी रखिएगा। अच्छा जी, मिस मेहरी का काम है और काफी छोटे कलम से मुझे लग रहा है, लेकिन अच्छा है माशाल्लाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, जबरदस्त जबरदस्त माशाल्लाह। सीन का यहाँ थोड़ा फासला कम रह गया, ला और आइन भी काफी नीचे से नोकीला हो गया, और ये भी फा भी नीचे से काफी नोकीला हो गया, नीम बहुत शांत है माशाल्लाह, जबरदस्त जबरदस्त, बहुत खूब बहुत खूब। ठीक है, बिल्कुल ठीक है जी, वो थोड़ा सा और पहले लाओ ऊपर से, और जी अच्छे हैं माशाल्लाह, बेहतरीन, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, क्या बात, जबरदस्त जबरदस्त, शानदार जबरदस्त। टाइम को थोड़ा सा कस्सा छोटा करना है, और मामूली सा बाल बराबर, अलिफ को लाम को सही जगह पर इसको जोड़ना है, जैसे बाल अलिफ में ठीक था, थोड़ा सा नीचे ला के जोड़े। बाकी स्ट्रोक आपके बहुत अच्छे हैं मुमताज माशाल्लाह, अल्लाह मजीद मुबारक, आगे बढ़िए। अगला काम मिस नजमा का है, काफ की तख्ती भी आपने पेश की, बहुत जबरदस्त, यहाँ थोड़ा सा ज्यादा धूल हो गया, दाल को थोड़ा सा ऊपर लेके जाए, थोड़ा बहुत ये पतला हो गया, ये ठीक है, कहीं बहुत गोल गोल हो गया, बिल्कुल ऐसे आ गया, बहुत गोल सा ऐसे आएगा और हो जाएगा। चीज को नोट करें, दांत को थोड़ा सा सीधा करें, जी सर ये जबरदस्त है, अच्छा है, जल्दी थोड़ा सा लेके जाए ऊपर, यहाँ से गहरा हुआ, ये गहराई दरमियान में होना चाहिए, आप भी जरा साइड पे हो गए, थोड़ा ठीक सा ये अच्छा है, पीछे का हाफ हो, दो चश्मे हाथ के नीचे वाले हाफ थोड़ा सा बड़ा करें, या करो नीचे की तरफ जा रहे, ये जरा इस तरफ को जाएगा, इसका ख्याल रखें। बाकी स्ट्रोक अच्छे हैं माशाल्लाह, बाल थोड़ा सा छोटा करें, नफ्ज़ मोहम्मद का मेरा नाम अच्छा निभाया आपने, राव और राव छोटे हो गए उस्ताज में। एक और आती है मुझे लग हाँ एक और छोटा, रहा है, एक जिसे कहते हैं ना शोशा छोड़ा आपने और शोशा तो ये आपका काफ यहाँ से ये फ्लाई कर जाता है ऊपर की तरफ, तो इधर इसको संभाले, तो हाँ यहाँ नीचे से ऊपर जाएगा, यहाँ से ऐसे सीधा होकर नीचे की तरफ आएगा, जो स्टार्टिंग है ना यहाँ से थोड़ा सा ऊपर जाता हुआ महसूस हो, जैसे कि यहाँ जा रहा है, लेकिन उसके बाद मुसलसल ऊपर चलता चला जा रहा है, तो इसको जरा सीधा कर दिया ठीक है सर। करें। बाकी यहाँ अच्छा है, लेकिन ये हिस्सा जरा ऊपर चला जाता है, स्ट्रोक अच्छे हर एंड जगह, अच्छा ठीक अच्छा बनाया है, यहाँ बहुत अच्छा बनाया है, ये जितने आपने लिखे सब अच्छे बनाए, ये थोड़ा सा पतला हो जाता है दाल का, ये सब अच्छे कलम से बनाए ताकि थोड़ा मोटा रहे, और ये हिस्सा भी बा का, बा काफी नीचे की तरफ झुक गया अचानक से, तो बा पे थोड़ा सा ऐसे तिरछा रख के ही लाना,
आपका बा ऐसे आ गया। सर मैंने नोट किया है, मैं ना तिरछा रख के लिखती हूँ, तिरछा रख के लिखती हूँ ना, तो मुझे अंदाजा नहीं होता कि मैं लफ्ज तिरछे लिख रही हूँ, तो मैं सीधा रख के लिखने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन मुझसे लिखा नहीं जाता, कि वो हमें आदत है एग्जाम में ऐसे तिरछा रख के लिखा करते थे ना, तो मेरी आदत बन गई है, कॉपी को तिरछा रखते थे। कोशिश करेंगे कागज थोड़ा सा सीधा करते रहें वक्तन फवक्तन, ताकि सीधा जी लिखने की आदत बने, क्योंकि उससे काफी फर्क पड़ता है, अल्फाज जड़े भी हो जाते हैं और हाँ, वो मैंने लिख। नोट किया ना, पहले पहले लिखती हूँ ना फिर बाद में देखती हूँ तो मुझे टेढ़ा लगता है, जैसे सीधा सही सही। करती। बहरहाल बहुत अच्छा काम है माशाल्लाह मुमताज, बारकल्लाह। मीम की तरफी पूरी आपसे अगले क्लास में पूरी कीजिएगा, पूरी मीम की तरफी शुरू से आखिर तक लिखिएगा। ठीक जी, ये अकरा का काम आ गया है, थोड़ा सा काफ पहले वाले में, बल्कि मजमूई तौर पर आप पे काफ थोड़ा सा छोटा है, यानी जैसे मैं कह लूँ कि एक नुकता मजीद अगर इसको आप बढ़ाएं तो हर जगह आपने काफ में एक नुकता इसको मजीद बढ़ाना है, तो आपके थोड़े से छोटे रहेंगे, चार नुकतों का यहाँ। अच्छा यहाँ शायद सही है, बाकी काफ आपके बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह, कहीं थोड़ा फासला ज्यादा हो जाता है यहाँ बस सीधा चला जाता है, तो इससे को जरा गौर से देखिएगा, काफ हा को थोड़ा सा नीचे से ऐसे लाके फिर ऊपर करेंगे, डायरेक्ट ऊपर चला गया, ये ज्यादा छुप गया, इसको देखना है। अच्छा नीम, माशाल्लाह नीम अच्छा है, नीम अच्छा है माशाल्लाह बहुत खूब, इसको थोड़ा सा नीचे से ऐसे लाके ये बनाए, थोड़ा नीचे लाके बनाए, यानी दायरा आप ऐसा बनाएंगे तो उसको थोड़ा सा नीचे लाके ठीक, और बाकी अच्छा है, नीम के नीचे से नोक ना निकले, बाकी स्ट्रोक अच्छे हैं माशाल्लाह, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत खूब माशाल्लाह मुमताज, बारकल्लाहु फीक। नारायण का काम है, नीम अच्छे हैं, ये वाला नीम थोड़ा छोटा हो गया, ये नीम ठीक है, काफी ऊंचा चला गया, थोड़ा सा और नीचे और दान थोड़ा सा, ये अच्छे हैं ठीक है, रात थोड़ा सा बड़ा लग रहा है, मीम के कशिश के मुकाबले में सीन अच्छे हैं, तो अच्छे हैं उल्फा अच्छे हैं, मीम बहुत अच्छा दिख रहा है माशाल्लाह, ठीक है मीम की तख्ती बहुत अच्छी है मुमताज माशा अल्लाह, और जहां बात है काफ की तो काफ भी बहुत अच्छे हैं, ये इससे थोड़ा सा ऊपर उठ गया सीन का, बाकी स्ट्रोक अच्छे हैं, पा थोड़ा छोटा रह गया, नून ठीक है माशाल्लाह बहुत अच्छे, ये काफ बहुत खूबसूरत बनाया आपने माशाल्लाह तबारकअल्लाह बहुत खूब, काफ थोड़ा सा नीचे लाएं जरा उसकी सीध में, ये छोटा हो गया, हाँ बहुत छोटे हो गए, बहुत खूब माशाल्लाह मुमताज बारकल्लाहु जारी रखिएगा, शाहीन का काम है बहुत अच्छे, यहाँ थोड़ा सा मीन बड़ा हो गया था, अच्छा बाप को थोड़ा सा बड़ा करें, ये हिस्सा पतला हो गया बहुत ज्यादा, नोकीला भी हो गया नीचे से, ये स्ट्रोक्स अच्छे हैं, अच्छे हैं माशाल्लाह बहुत खूब बहुत खूब, इसको थोड़ा सा तिरछा लेके आए, तिरछा लेके आए, ज्यादा तिरछा नहीं और बिल्कुल सीधा भी नहीं, ये थोड़ा सा बड़ा हो गया, अच्छे हैं, हाँ अभी भी आपका ये नीचे जा रहा है, ये हाँ आपने शानदार बनाया, पूरी तख्ती लिख दी आपने माशाल्लाह,
थोड़ी गहराई को कम करें। बहुत अच्छा। मुमताज, बारकल्लाह फीक। नहीं, आज मुशफिरा ने काम भेजा है माशाल्लाह, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। इसमें एक शोशा और आएगा मुशफिरा, जबरदस्त। मीम थोड़े से बड़े कर दिए आपने, दाल बड़ा कर दिया। यहाँ से इसको मोटा करना है, काफ और नीम के तमाम फासला थोड़ा रखना है, स्वाद को तो को सही जगह जोड़ना है, चीन को थोड़ा बड़ा करें। मरियम, आपने बहुत अच्छा लिखा है। वैसे मोहम्मद, आपने बहुत अच्छा लिखा है माशाल्लाह, बहुत अच्छे मरियम, मुस्कुरा जबरदस्त। और आपने तो मेरा नाम भी बहुत अच्छा लिखा है, मेरा नाम तो आपने सबसे अच्छा लिखा है माशाल्लाह। देखें सब बताएं भाई कैसा लिखा है मैंने मेरा नाम। बहुत अच्छा लिखा दोस्तों। बहुत अच्छा लिखा है। छोटी सी मुस्कुरा है और 5 क्लास में पढ़ती हैं, और इन्होंने मेरा नाम इतना अच्छा लिखा है। तो माशाल्लाह, 5 क्लास के हिसाब से बहुत अच्छी एफर्ट है, बहुत अच्छी एफर्ट है माशाल्लाह। सर बहुत अच्छा, बहुत अच्छा माशाल्लाह। मुस्कुरा में इतने शोशे आते हैं? जी, मुशफिरा में इतने ही आते हैं, शेख में एक कम कर दिया ना। अच्छा, इसका मतलब है हम सारी जिंदगी गलत शोशे बनाते शोशे तो भाई, शोशे शोशों के बारे में इंशाल्लाह पूरी एक क्लास होगी। और रहे। अच्छा सर, वो हम लाम भी भूल गए हैं के जान के छोड़ दिया आपने लाम की लाम पत्ती की। आमतौर पर कुरासों में होती नहीं है। लाम जो है वो अलिफ की तरह होता है, अलबत्ता आज क्या दिन है? बुध का दिन है ना, सॉरी मंगल है, यस अपनी क्लास है, रात की क्लास है। तो आज मैं आपको लाम और मीम की सब तख्ती दे दूं। हाँ जी बस हाँ, ज्यादातर तो बास ही मिलता है, जरा लंबा ही करना है ना। अलिफ अलिफ है, अलिफ के ऊपर ताज हाँ जी लगाना है, काम हो जाएगा। लेकिन ये कि उसमें एक दो चीजें बस थोड़ी एडिशनल है कि उसमें हाँ, लाम के साथ अलग दो से चीजें। सर। हाँ, या लाम की है। अच्छा अच्छा जी, सना ने मेरा नाम लिखा है, इंडिया से इन्होंने ज्वाइन किया हुआ है। हमें थोड़ा सा ऊपर आएगा मैसेज के हवाले से। अच्छा, अच्छी कोशिश है आपकी माशाल्लाह। तो आपकी तख्ती आपने भेजी, थोड़ा सा आगे जाके बनाए ताकि दोनों नुकों का यहाँ फासला हो। काफ अच्छा है माशाल्लाह, यहाँ बहुत अच्छा है। ये काफ आपका बहुत आला, बहुत आला। इसमें ये है कि थोड़ा सीधे सीधे होगा, इसमें जो लचक है ना दूसरे वाले में बहुत शान। थोड़ा आगे करके दाल बनाए, इसको छोटा करें, ये इससे ज्यादा नीचे आ गया, बड़ा हो गया, यहाँ थोड़ा कलम हिल गया, यहाँ फासला कम हो गया। काफ बार का काफ जो है ना वो बड़ा सुपर बना, बाकी कहीं छोटे रह गए, कहीं सीधे हो गए, कहीं फासला ज्यादा बच गया, कहीं फासला कम हो गया, तो ये चीजें हो गई। बाकी वाले हरूफ भी बेहतर हैं, लेकिन उनमें बेहतरी की गुंजाइश ज्यादा मौजूद है। ये सब पतला हो गया, अलिफ को सही जगह जोड़ना है, इसको मोटा करना है। आप ठीक है, ये अच्छे। यहाँ से थोड़ा थोड़ा पतला कीजिए, थोड़ा पतला कीजिए, ये पतला हो गया। और इस हिस्से का मैं बताता हूँ क्या गलती हो रही है यहाँ। ठीक है, इसको थोड़ा सा नोक से बनाना है, जैसे पहले वाला बना है, ये बहुत नोकीला हो गया। और आखिर में भी इसका मैं बताता हूँ, बहुत अच्छे बहुत अच्छे मुमताज माशाल्लाह, जारी रखिएगा और मशक करते रहें, काफ को मजबूत करना है।
मीम में अलबत्ता मीम आपके बहुत खुले खुले हैं, बनाए सही है, शक्ल सही है, यहाँ बहुत अच्छा है साइज, और यहाँ भी बेहतर है साइज, लेकिन बाकी जो मीम है ना सारे आपने बड़े बनाए, शक्ल सही बनाई है लेकिन मीम बड़े हो गए, इस चीज का ख्याल रखें। ये वाला मीम बेहतर है, मीम के लिए थोड़ा सा ऊपर से आना है जीम के लिए, और ये राह को थोड़ा सा नीचे लेके आए, ये थोड़ा सा बड़ा हो गया, इसको थोड़ा सा छोटा करें, स्वाद को जल्दी जोड़ें इसके साथ, बहुत दूर हो गया और छोटा भी हो गया, पतले पतले स्ट्रोक हो गए, यानी कलम के हिसाब से आपने बहुत बड़ा बड़ा लिखा है, जिसकी वजह से हरूफ काफी बड़े हो गए हैं, चौड़े हो गए, इसका ख्याल रखें। और बाकी अच्छा है, लब से मोहम्मद भी अच्छा निभाया है इसमें, मीम की हर जगह कमजोरी आ रही है, ये दरमियान वाला मीम इंशाल्लाह आगे जाके मैं इसके बारे में बताऊंगा। तो साइन को थोड़ा सा नीचे लाके फिर इधर लिख के आना है, आप शुरू से ही आपने गोल करना शुरू कर दिया तो यहाँ पर बहुत उभरा हुआ ये नजर आ रहा है, फा को छोटा करना है, बाकी स्ट्रोक अच्छे हैं माशाल्लाह, आपने अच्छा काम किया मुमताज, बारकल्लाह फीक, लेकिन मीम में थोड़ा साइज पे गौर कीजिएगा। अच्छा जी, अलीना का काम है माशाल्लाह जबरदस्त, बहुत अच्छे, जिम भी अच्छा है, बड़ा हो गया, ये वाला जिम बहुत अच्छा है, काम अच्छे हैं, आराम है, ऐसे आ गए आप, नींद रहा जबकि इसको ऐसे आना होता है, यानी ये नीचे के पहले और फिर नीचे, इसको थोड़ा यहाँ से लेके आए और नीचे आ गया, थोड़ा सा छोटा करें ऊपर से, सीन वगैरह अच्छे, स्वाद तो बहुत छोटे बनाए भाई, 3 नुक्ते के बनाने, दायरे अच्छे हैं लेकिन स्वाद छोटा हो गया, तो छोटा हो गया, आई अच्छा है, पा बेहतर है, पा थोड़ा सा लंबा करें, पा अच्छा है, ये वाला पा बेहतर है, ये अच्छा है, इस हिस्से को पतला करें, नींव को छोटा करें, यहाँ पे ये वाले बहुत शानदार बनाए हैं, बहुत अच्छा है, ये गोल गोल हो गया, ढीला ढीला, और इसमें ज्यादा तिरछापन आ गया, इसको देखें, ऊन को दायरे को थोड़ा सा कम करें, नींव अच्छा है, पाव को थोड़ा सा ऐसे सीधा लाएं, काफी गोल सा हो गया, यूं आके ये आएगा, ये हाफ बड़ा हो गया, ये हाफ भी थोड़ा सा बड़ा हो गया, मीम बहुत शानदार है, ये बहुत शानदार लिखा है आपने, इसको थोड़ा छोटा करें, मीम भी बड़ा हो गया, या का दूसरा हिस्सा भी बड़ा हो गया, जबकि मीम या थोड़ा सा ऐसे ऊपर की तरफ जाएगा, थोड़ा सा जल्दी ये देर से नीचे आएगा, आप इसको जल्दी लेके आ गए, यहाँ नीचे से आना था, बाकी बहुत अच्छा काम है, इसी तरह भेजती रहा करें काम, जो लोग देख रहे हैं वो भी, जो काम नहीं भेज रहे वो भी काम भेजा करें। अच्छा जी, मिस यमुना का काम आया है काफी अच्छे बाद, और अच्छा है, थोड़ा सा छोटा करें अभी इसको, यहाँ थोड़ा सा पतला हो गया, नील को यहाँ से लाइए थोड़ा सा जल्दी, यहाँ फासला ज्यादा हो गया दरमियान में, दाल को थोड़ा सा ऊपर से छोटा करें, इसको थोड़ा सा पतला ज्यादा हो गया, ये अच्छा है, और आप छोटा करें थोड़ा सा, और नीम का ये बहुत ज्यादा वाजह हो गया ना, बस हल्का सा लेके आए, ताकि ये हिस्सा ये वाली नोक ऊपर हो, ये वाली से नीचे जाए, तो ये नीचे हो जाती है और ये ऊपर रह जाती है, तो ये जरा ऐसा नहीं करना, दायरा थोड़ा सा बढ़ाना है, बाकी ये अच्छे हैं, यहाँ कलम थोड़ा हिल गया, ये अच्छा है, ये अच्छा है, ये अच्छा है, माशाल्लाह इसमें काफी लचक आ गई, थोड़ा सा नीचे से आएगा, बहुत अच्छा माशाल्लाह, स्वाद ये जरा झूमा झूमा सा है, ढीला ढीला हो गया, यहाँ बेहतर बहुत अच्छे, लेकिन आप उससे भी अच्छा कर सकती हैं, मजीद मश्क जारी रखिएगा। अच्छा जी, अनीसा का काम है, बहुत अच्छा काम करती हैं माशाल्लाह, थोड़ा सा पीछे रखें जिम को, दाल को थोड़ा ऊपर करेंगे, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत शानदार, पुराने जमाने की किताबत लगती है, यह कैमरा जरा मुतासिर है आपका, ये थोड़ा मोटा हो गया, ये अच्छा है,
मीम को नीचे लेके आए, नीचे लेके आए, इस तरफ नीचे की तरफ जाएगा ताकि स्ट्रोक बहुत अच्छे हैं। वाह थोड़ा सा हिल गया, अच्छे हैं, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, माशाल्लाह, बहुत आला, बहुत आला, माशाल्लाह। स्वाद में ये अच्छे स्वाद, थोड़ा सा बाघ को बढ़ाइए, यहाँ थोड़ा पतला रह गया स्ट्रोक, ये ऐसा पतला हो गया, ये ऐसा, ये बहुत उठ गया, जल्दी नीचे लाए, ये अच्छे हैं। चीन के दंडा में थोड़े से फासले कम करें चौड़ाई में, ये अच्छे हैं, इसको बढ़ाएं, ये अच्छे हैं। इनको थोड़ा ऊपर लेके आके फिर बनाए, बाघ को थोड़ा ऊपर लेके जाके फिर बनाए, छोटा भी हो गया, बहुत नोक वाजे हो गई, पतली पतली हो गई, ये सब पतला हो गया। इसको थोड़ा तिरछा करें, नीम करो, नीचे की तरफ लेके आए, ये अच्छे हैं, इस पे मेहनत करें, ये अच्छा नहीं है अभी, वाह के नीचे का हिस्सा ठीक नहीं है, हाँ बहुत पतला हो गया यहाँ पे, ये अच्छा है, ये अच्छा है, यहाँ पे थोड़ा सा छोटा करें, थोड़ा सा जल्दी लेके आए, यहाँ भी जल्दी लेके आए, यानी ये हिस्सा बनाने के बाद फौरन यहाँ से लेके आए, अब यहाँ से लेके आते हैं, ये बनाए, ये नहीं, बाकी स्ट्रोक बहुत अच्छे हैं, माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीक, अल्लाहुम्मा ज़िद व बारिक। मिस अरीबा का काम है और बहुत अच्छा लिखती है माशाल्लाह, थोड़ा लिखती है, जबरदस्त जबरदस्त। ये थोड़ा सा मोटा हो गया, ये अच्छा है, आप काफी ऊपर चले गया, थोड़ा नीचे करें, थोड़ा सा नीचे दादी को थोड़ा बढ़ाएं, क्योंकि फाक की कशिश आपको छोटी कर दी, तो अभी इसको यहाँ से लेके आए, ये अच्छे हैं, ये बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह। दायरा इसको काफी ऊपर चला गया फौरन से, इस तरह ये दायरा बनाया है, इस तरह ये बनाए, अब इसका साइज छोटा है और इसका साइज बड़ा है, तो ठीक है, सॉस स्वाद का साइज ठीक है दायरे का, बल्कि सीन के दायरे का साइज छोटा है लेकिन दायरा ठीक है, स्वाद के दायरे का साइज ठीक है दायरा ठीक है, इसको फिर लिखिएगा, बाकी बहुत आला माशाल्लाह। आखिर में हमारे पास एक काम है उजाला का, तो मिस उजाला आपने ये अच्छा लिखा है, ये सब, और ये थोड़ा सा पतला हो जाता है, सीधा कलम नहीं आएगा ना, तिरछा कलम थोड़ा सा मोटा दिखता है, ये बिल्कुल पतली लाइन नहीं दिखती, इसका ख्याल रखें, यहाँ कलम को बिल्कुल स्ट्रेट ना रखें, थोड़ा तिरछा होगा, ये देखिए, और इसको मसीद यहाँ से लेके आए, ये ज्यादा नीचे चला गया, इसको बढ़ाएं, सफा मुड़ा हुआ है जिसकी वजह से राह छोटा लग रहा है, ये अच्छा है, ये अच्छा, प्रॉपर पेज पे मस्क करें, ये अच्छे हैं, इसको थोड़ा सा नीचे से लेके आए, ये थोड़ा सा जुड़ गया आपस में, लाइन अच्छा है, बाद है, ये हिस्सा थोड़ा सा गड़बड़ हो जाती है यहाँ पे, थोड़ा सा ऊपर से लेके आए, यानी ये, फिर ये, फिर ये, ये आगे, ये सीधा हो जाएगा, ये वाला, तो आपका ये नीचे चला जाता है, ये वाला हिस्सा इससे भी नीचे चला जाता है, इसका ख्याल रखें, इसको बराबर करें, ये बहुत पतला और बहुत लंबा हो गया, ये बहुत ढीला ढीला हो गया, थोड़ा इधर लेके आना है, फिर बीम बना, ये सीधे सीधे और पतले स्ट्रोक हो गए, ये बेहतर है, नीचे वाली हिस्से को ठीक करें, ये अच्छा है, ये अच्छा है, बहुत ऊंचे चले गए, ये पहले वाले हाथ को थोड़ा सा इस हाथ से मजीद बाहर निकालें, ये बहुत ऊंचा चला गया, तो जल्दी लपेटें, उसको नीचे लेके आए और यहाँ नीचे से ऊपर जाएगा थोड़ा सा ऐसे करके, ये कलम से बताता हूँ इंशाल्लाह, बाकी काम आपका अच्छा है, मुस्तकिल मशक किया करें और हर क्लास में काम भेजा करें, मुमताज माशाल्लाह। ये आज की क्लास काम आप लोगों का मुझे मौसूल हुआ, और आइए आगे बढ़ते हैं, आज माशाल्लाह काफी तादाद में आप लोगों ने काम भेजा, जिसकी वजह से हमारा अक्सर वक्त
तिरछा रखें, ये ऊपर गया जब इसको, तो अब ये ऊपर हो गया। अब मिस नजमा ऐसे जाती है, तो अब इसको नीचे आ रहा है सीधा। यह है सेंटर से, ये सेंटर से ऊंचा हो रहा है दोनों साइडों से, फिर मतलब लेफ्ट साइड से ज्यादा झुका हुआ है। जी, लेफ्ट से झुका हुआ है, आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाता है, सीधा हो जाता सीधा हो है, ये जाता है। सीधी लाइन। अच्छा ठीक, और फिर जब ये वापस पलटते हैं तो ये ऊपर से नीचे आता है, ये देखिए, इसी ये ऊपर से नीचे आता है, तभी ये बैलेंस हो जाता है। हाँ वो गैप प्रॉपर रखनी है। अब ये तो हम यूँ देखें तो यहाँ पर, तो यूँ देखें तो यहाँ पर, तो ठीक, दरमियान में फासला यकसा है दो नुक्तों के फासले से, फिर आपने कोई भी हर्फ छोड़ना है। ये थोड़ा सा नोकीला नहीं होगा, नरमी के साथ आएगा, और फिर जब ये हम ये बनाते हैं इस पे चीज का ख्याल रखना है। अनीसा आप देखिए इस तरफ को जाए, इसी तरह मिस सना आपके काम में ये था कि ये इसको इसे पतला भी करना है, यहाँ यहाँ आकर ये आहिस्ता आहिस्ता ये पतला, इसको गहरा रखना है, थोड़ा सा स्लांट ऐसे आएगा ताकि यहाँ नुक्ता आ जाए। मिस ताहिरा के काम में जैसे शुरू में थोड़ा सा ये सीधा था, इस चीज को नोट करें। फिर यहाँ पर आइन या फा बनाए तो यहाँ नोक ना हो, हल्की सी गोलाई के साथ ही स्ट्रोक बने। ये इसको देखें, ये देखें, अब यहाँ तक आप से नीचे आते हैं और फिर यहाँ से इधर आना शुरू हो जाए। आप लोगों के काम में ये भी दिख रहा था कि ऐसे कर दिया, ये जल्दी चले गए या नीचे आ गए, तो ये गोलाई से निकल आई है, बहुत ज्यादा इसको यूं गोल कर दिया, ये जल्दी आ गए ऐसे, तो इस चीज को देखना। मीम में ये देखें, अगर ये पतला बनाते हैं तो ये बहुत मोटा ना हो, फिर यानी ये आधे कलम से है और ये तिरछे कलम से, ये और ये इसका तवाज़ुन बराबर लग रहा है, ये भी ठीक है, ये आधे कलम से ये पूरे कलम से ये भी ठीक है, लेकिन ऐसा ना हो कि ये पूरे कलम से और ये पतले कलम से, तो ये ऐसा ना करें। अब ये तो चले, आप जब ठीक बना देते हैं तो अब ये पतला पतला आता है आप स्ट्रोक को।
मेरे से तो फिर भी मोटा हो गया, वैसे बहुत पतला है ऐसे, तो इसको जरा नोट कीजिए, क्योंकि आपका ये पहला स्ट्रोक बहुत पतला हो जाता है। ये भी पतला आता है, तो यूं ये बहुत पतला हो जाता है। इसको देखिए, भाव में नोट करें। ये फौरन से आपने ये करना है, बहुत ज्यादा शार्प नोक ना हो। फिर ये जो ऐसे सीधा ना रखे, मैं सुझाना ऐसे थोड़ा तिरछा रखे, और इसी तरह मिसलंजमा भी। अच्छा, मिस उजाला से क्या होता है, वो सीन में ये बहुत खड़ा, ये बहुत खड़ा, फिर ये नीचे, ये बहुत पतले पतले स्ट्रोक, और ये बहुत नीचे आ जाता। ये वाला जीम बिल्कुल ऐसे करके पतला भी नहीं, और फिर ये वाला स्ट्रोक ऐसे भी नहीं आएगा, जैसे कि अलीना के काम में था। मैंने पहले बताया था हल्का सा ये करके इसके ऊपर से लेके आए, तो फिर इसको यूं लेके आए, बजाय ऐसे के यूं आने के ऐसे लेके आए। ये चीज ऐसे सीधा कलम नहीं रखना, हो जाना ऐसे तिरछा रखना। दाल में आप लोगों से, या तो दाल का ये हिस्सा बहुत लंबा हो जाता है, पतला हो जाता है, इसको नोट करें। पहले ये चीज बहुत पतली हो जाती है, इस चीज को थोड़ा सा लंबा लाएं, और ये छोटा, यानी ये अगर 3 नुक्ते है तो ये तो बराबर पहुंचे। अब ये रहा, ज्यादा बड़ा ना हो कि इसके फौरन लेके आ जाना, अरे ना आप ऐसे फौरन बहुत गोल हो जाता है, यानी ऐसे हो जाता है सीन में, आप लोग बहुत नीचे चले जाते हैं। अब ये हल्का सा नोक से बना, ये ऊपर, ये थोड़ा उससे नीचे, फिर ये थोड़ा नीचे आके, फिर ये, और जैसे कि रीबा से हो रहा था।
ये यूं ऊपर चला जाता है या फिर छोटा हो जाता है, तो ये चीज नहीं। हाँ, मेरी बहुत मसाइल है। रुख का ख्याल रखिए। यहाँ ज्यादा नुकीला ना हो, यहाँ बहुत पतला ना हो, बहुत ऐसे कर देते हैं हम लोग। यहाँ स्ट्रोक्स को देखिएगा जरा, मैं थोड़ा मोटे कलम से लिखता हूँ ताकि मजीद वाजे हो जाए। कहाँ तक हो गया था? काफ़ काफ़। यहाँ से निकलते ही फौरन ये बिल्कुल मौका नहीं देना इस पतले हिस्से को नीचे आने का। हिस्सा लेके गए, थोड़ा सीधा कर, यहाँ मोटा नहीं होगा, यहाँ एक नोक दिखेगी, फिर यहाँ से लेके आना है। ये दो लोग तो आ गया अब इसी के ऊपर से मैं। एक नुकता, ये ना ही ज्यादा तिरछा, ना ही ज्यादा सीधा, ना ही ढीला, ये पतला सा। ये आपको समझाने की गर्ज से थोड़ा सा मैं अलग से बना रहा हूँ। फॉरन से ये है, इसको देखिएगा आप। अनीसा एक नुस्ते का ये ऊपर से आएगा रोक से। पूरे कलम से भी और तिरछे कलम से ही बना सकते।
थोड़ा सा मैंने इसको ये यानी तो यहाँ लाके बिल्कुल यहाँ से नहीं बल्कि थोड़ा सा इधर लाके फिर बल्कि यहाँ ये फासला हल्का सा नजर आएगा। कलम के तो बड़े मसाइल हैं। अच्छा ये यहाँ से बहुत गोल हो गया था अदीना के काम में, ये फौरन ये लेके आना है। अच्छा तीसरा मीम जो है ना वो जैसे मीम हा के साथ ये सास है, ये किया आपने पतला सा ये चीज। अब इसमें ये आपने फौरन ऊपर जाना है और ये करना है हल्का सा। ये बाकी हरूफ के साथ इस्तेमाल नहीं होता, नीम हा के साथ ये बहुत खूबसूरत है। हाँ एक नुकता आ जाए ये उठान सी बन जाए अंदर ये ट्रायंगल सा बन गया। इसको ये देखिए थोड़ा सा बाहर या बराबर मीम हाँ के साथ ये वाला हाँ भी आ सकता है, ये वाला सर, मीम ये जो हमने सॉरी लिखी है अभी, जितनी भी हाँ लिखी है ये सारी इसी में आती है ना, दो चश्मी में, मतलब आप कर सकते हैं ना उनको चेंज एक दूसरे के साथ, लेकिन ये एंड वाली तो अच्छा नहीं। जैसे अब महद है, महद मेरे बेटे का नाम है, तो वो उसमें ये नीचे वाली भी मैं डाल सकती हूँ और दो चश्मी भी डाल सकती हूँ। जी बिल्कुल जी, ये दरमियान वाली हा की वेरिएशन है, ये दोनों जब हा ये दरमियान में दोनों, आ जाए हाँ और ये दोनों इसमें डाल सकते हैं। हाँ ये जो हा है ये हा उस वक्त आती है ये वाली जब आपका कोई लेटर ऊपर से आ रहा
जैसे ऊपर से नीचे आ रहा है। जिम उस के महद साथ में ये भी डाल सकती ऊपर है से और नीचे ये आ भी रहा डाल तो सकती है महद जी। महद नाम है जी। इसमें ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है। अगर सिंपल इसके बगैर हम ये ये भी आ वाला हाँ सकता है। देखेंगे तो ये वाला मीम ऐसे करके हम ले सकते हैं। इस तरह से तो सर पहले वाला हाँ के साथ दाल कैसे जोड़ेंगे? महत के साथ वो जो सिरे के साथ आगे आ रहे हैं उसे दाल उठाएंगे? ठीक इसी तरह से ऐसे करके दाल चुनना। हो गया। लेकिन अब इस हाल हाँ के साथ ये मीम नहीं आ सकते, अच्छा ये इसलिए ये मीम वाला नहीं आ हाँ, सकता। हाँ इस नहीं वाले हाँ नहीं के साथ ये मीम नहीं आ सकते, हाँ ये बात है ठीक कि ये तकाजा करता है कि इसके बाद ये नीचे नीचे जाने जाने वाले ठीक हो, जबकि इसके साथ तो ये वाले लेटर होते हैं, इसके साथ तो ये स्ट्रोक आता है, इस वजह अगर से ये मीम बनानी है तो ये हा बनानी है। आप ये वाली हाँ ये भी बना अच्छी लग रही है। अच्छा। यहाँ मुझसे फासला ज्यादा हो गया, ये खरीफ वाला फासला। साइमा आपने ऐसे नीचे नहीं जाना, इधर जाना। अच्छा जी, इसी तरह से मैंने बताया था कि नीम के बाद आपको अगर लाम अलिफ लिखना है, और लाम अलिफ कोई ऐसी जगह है जहां आपको अलग से लिखना है, तो आप उसको अलग से भी जोड़ सकते हैं, यानी मीम को ऐसे काट दें, लाम अलिफ को आप। ऐसे छोड़ें ये इसके साथ, इस्लाम अलैकुम को ऐसे मिला सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा मीम लाम अलिफ ऐसे भी लिखेंगे, इस तरह नॉर्मल लिखते हैं, फॉर उठाएंगे, तीन नुकते ऊपर जाएंगे, जल्दी से वापस नीचे आ जाएंगे, और इस जगह पर हमने इसको ज्वाइंट करना है, जैसे कि इस महेजियन के काम में, यहाँ पर ये फासला हो। इसी तरह से ये यहाँ मैं इसको नीचे लेके आना, पतला करना है, और फिर गेस्ट यहाँ में नीचे आएगा, बाकी तबके में यूं जाता है, जैसे कि हम करते हैं ना। हाँ कि किस में लिखा था हमने, काफ में, यूं करके काफ में ऐसे जा रहा था, तोड़ इसमें ऐसे लीजिए। नीचे, और फिर ये बना के फौरन यहां से करना है। माइक ऑफ कर दीजिएगा काइंडली, ये देखिएगा। अब जो ये वाला हिस्सा है ना, ऐसे आए तो उसको ये नरमी के साथ, जैसे आप काफ में ये स्ट्रोक बनाते हैं, ये नरमी के साथ ऐसे ही ऊपर जाना है, इसी तरह हल्का सा ऊपर जाएगा। अब ऐसे लगे कि यहाँ से हम काफ बना दें, ऐसा नीचे से ऊपर जाता है, और इसकी नोक, ये डबल नोक है यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। तो सिंगल नोक कब बनती है, जब हम इसको शॉर्ट लिखना हो, छोटा लिखना हो, तो इसको हम ये नोक बना।
वैसे लफ्ज तो महरीन है ना, महरीन जबर आना चाहिए। मतलब है सर महरीन का महरीन ही बता सकती। पता होगा इनको। महर से ना ये। हक महर से और अच्छा, और किसका नाम आता है नीम से? मरियम तो हमने काफी लिख ली। मोहम्मद यूनिस का। आज मेरे ख्याल में मीम की तख्ती आप लोग कर लें, क्योंकि कलाम की तख्ती हम अगली क्लास में पूरी देंगे आपको। तो कलाम की तख्ती आप अगली क्लास में कीजिएगा, वक्त भी काफी हो चुका है। मीम की तख्ती पूरी निभाएं पूरी, ताकि मीम की अच्छी अच्छी मशक हो पाए। और मीम के हवाले से ये है कि कोई आयत लिखते हैं। कौन सी आयत लिखे है भाई मीम वाली? मीम सर माशाल्लाह हिला कुव्वत इल्ला बिल्ला। सर हमें होमवर्क दे दें, हम ढूंढ के आयात लिखेंगे। अच्छा चलें जी, आप लोग ढूंढ के लिखें और मैं यहाँ ये लिख देता हूँ करके। वैसे ये मस्त भी हो जाए आप लोग से। अच्छा सर एक बात पूछनी थी, ये जो अभी आपने लिखा है ना, अभी आपने शुरू क्लासेस में मेरे ख्याल में बताया था कि ये वाला ला जो है ये शुरू में आता है और ये मिडिल में आता है, तो ये सिर्फ खते नस्क में ही है कि सुरुस में चेंज हो जाता है ये? तो सोलस में भी ये फायदा फिर मैंने किसी है। बहुत सोशल मीडिया पे किसी को देखा है जो बहुत मशहूर है और उन्होंने लिखा हुआ है ये शुरू में, ये मिडिल वाला शुरू में बस लिखा हुआ सर। गलत है।
सर कौन सा वाला, ला कुव्वता वाला या इल्ला वाला कह रहे हैं? हाँ ये इल्ला वाला, ये कभी शुरू में नहीं जी आता, यानी दरमियान में आ सकता है, लफ्ज सर, जुमले के शुरू में नहीं आता। तो उसमें भी और नस में जी सर, चलें जी, फिर इंशाल्लाह अगली क्लास में मुलाकात होती है आपसे। नाम याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिए, फिर हमारे अल्लाह, सलाम वालेकुम।